यार बाहर तो बारिश हो रही है बहुत ज़ोर से। कहीं वो पता नहीं कैसा होगा, कहीं वो फंस गया होगा। लगता है मुझे ही जाना पड़ेगा उसको ढूंढने के लिए। यार छाता लेके चलती हूँ, बहुत तेज़ बारिश हो रही है यार। कहीं वो बेचारा फंस गया होगा, मुझे ढूंढना ही पड़ेगा उसको कैसे भी करके। यार पता नहीं वो कहाँ होगा यार, कितनी बड़ी मुसीबत में होगा। लेकिन एक सेकंड, ये किसका पैर है यार? साला यहाँ पर सो रहा है। तेरी तो खैर नहीं, पार्ट 2 के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।